सांड या भालू, दोनों में कमाओ। SIF के साथ। SIF म्यूचुअल फंड के अंदर लॉन्ग शॉर्ट स्ट्रेटजीज, नियंत्रित और टैक्स कुशल पहुंच। बाजार ऊपर हो, लाभ कैप्चर करे। बाजार नीचे हो, शॉर्ट्स से भी संभावित लाभ। नियम: लिवरेज की अनुमति नहीं। डेरिवेटिव्स सीमाओं के अंदर। शॉर्ट एक्सपोजर 25% तक सीमित। ध्यान रहे, शॉर्ट्स में नुकसान सैद्धांतिक रूप से असीमित, एकाग्रता जोखिम भी अधिक। किसके लिए? धनी HNI निवेशक। न्यूनतम R 10 लाख। स्ट्रैटेजी समझने वाले। टैक्स इक्विटी जैसा। 1 साल बाद LTCG 5% और जब तक न बेचे तब तक टैक्स नहीं। सफलता का सबसे बड़ा कारक फंड मैनेजर की लॉन्ग शॉर्ट एग्जीक्यूशन में कुशलता। फायदा: सांड हो या भालू, चक्रों में सुगम संभावित रिटर्न। अधिक जानकारी के लिए पर्सनल CFO से संपर्क करें। म्यूचुअल फंड निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। स्कीम दस्तावेज ध्यान से पढ़ें।